So a very good morning to all of you. Welcome back once again to the session of PIB 24/7. Main hu Manish Mishra, and guys, in today's session we are going to discuss very important topic, Defence Acquisition Procedure 2020, that has been recently approved by our Defence Minister Rajnath Singh. Okay, so let's start with the session, guys. But before we begin, do subscribe to our channel and press the bell icon. Ye bell icon jaldi se press kar do. And you can also join our Telegram group for daily quizzes. Okay. So these are the two topics that we are going to discuss, Defence Acquisition Procedure 2020, and there is one new service on Umang app of EPFO that we will also discuss. Okay, so let us first discuss the Defence Acquisition Procedure 2020. Iske andar kya kya naye naye reforms aaye hain acquisition procedure ya fir procurement procedure ko leke. All right, so it was recently, guys, approved by Rajnath Singh, who is our Defence Minister. His Lok Sabha constituency is Lucknow in Uttar Pradesh. So this acquisition procedure will boost the domestic manufacturing in our country. Hamare desh mein jo domestic manufacturing hai ye usko boost karega, and also it will fulfill the dream of becoming Atmanirbhar as envisaged by the Prime Minister. So Rajnath Singh is saying that we will hum desh ko Atmanirbhar bana ke hi rahenge chahe kuch bhi ho jaye. And ye defense acquisition procedure ko review karne ke liye there was a committee headed by Mr. Apurva Chandra. He is Mr. Apurva Chandra. Inke andar ek committee banayi gayi thi to review the defense acquisition procedure. Okay, and finally it has been approved by the defense ministry. All right, and these are, guys, some reforms jo ki introduce kiye gaye hain in the newly approved procedure. So notify a list of weapons for ban on imports. Aap sabne suna hoga, there was recently a list of 101 negative list of some items jinke इंपोर्ट पे बैन कर दिया है. सो उस तरीके से और भी लिस्ट निकाली जाएगी इन द फ्यूचर जिसके इंपोर्ट पे बैन लगाया जाएगा. राइट, इंडिजनाइजेशन ऑफ द इंपोर्टेड इक्विपमेंट्स. और जिन इंपोर्टेड इक्विपमेंट्स पे बैन लगाया जाएगा उनका क्या करेंगे हम, क्या उनका यूज करना छोड़ देंगे? नहीं, उनकी इंडिजनाइजेशन करेंगे, उनको इंडिजीनियसली मैन्युफैक्चर किया जाएगा, यानी कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग की जाएगी ऑफ दोज इक्विपमेंट्स जिनके इंपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया है. ओके, a new category of procurement, this is a new category of procurement has been introduced, and the name of the category is what? Buy global manufacturer in India. Buy global manufacturer in India. Ab isme hoga ye that for the procurement under this category, the minimum indigenous content should be how much? 50%. Minimum indigenous content jo hai us जो भी चीज हम मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उस पर्टिकुलर चीज में मिनिमम इंडिजीनियस कंटेंट कितना होना चाहिए? 50% होना चाहिए. इसमें हम क्या करेंगे, ग्लोबल से मतलब फॉरेन से चीजें खरीद सकते हैं उसको, लेकिन असेंबल करने का काम, उसकी मैन्युफैक्चरिंग का काम कहां पे होगा? हमारे देश में होगा. और वो जो भी इक्विपमेंट उसके अंदर लगेंगे उसमें से 50% जो है वो इंडिजिनस कंटेंट होने चाहिए ऑफ द टोटल कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू. ओके, रिमेंबर वन थिंग, ये जो 50% इंडिजिनस कंटेंट है ये कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू का 50% है, यानी कि लेटेस्ट से इफ देयर इज अ कॉन्ट्रैक्ट ऑफ रुपीज 10,000, अगर 10,000 रुपए का कॉन्ट्रैक्ट है तो उसमें से 5,000 रुपए के इक्विपमेंट्स ऐसे होने चाहिए जो कि इंडिजीनियसली डेवलप्ड हो. ओके, 5,000 यानी 50% के कंटेंट के इक्विपमेंट्स इस तरीके से होने चाहिए कि वो इंडिजीनियसली डेवलप्ड हो, इंडिजीनियसली मैन्युफैक्चर्ड हो. ऑलराइट, को प्रोडक्शन थ्रू इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट, जो दूसरे कंट्रीज हैं दूसरे कंट्रीज के साथ एग्रीमेंट करके हम क्या करेंगे, उनके साथ मिलकर प्रोडक्शन करेंगे, सो दैट जो हमारी इंपोर्ट की कॉस्ट है वो बच जाए और जो हमारी खुद की जो मैन्युफैक्चरिंग की कॉस्ट होगी वो भी बच जाएगी. और जब हम दूसरे किसी कंट्री के साथ को प्रोडक्शन करेंगे तो हम उनकी टेक्नोलॉजी का फायदा भी उठा पाएंगे अगर हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है तो. ओके, सो इंटर गवर्नमेंटल एग्रीमेंट के थ्रू वी विल को प्रोड्यूस विद अदर कंट्रीज. ओके, देयर विल बी टाइम बाउंड डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसेस एंड फास्टर डिसीजन मेकिंग, एंड फॉर दिस अ प्रोजेक्ट यूनिट मैनेजमेंट विल बी एस्टैब्लिश. इसके लिए एक प्रोजेक्ट यूनिट मैनेजमेंट बनाया जाएगा दैट विल एंश्योर दैट द डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसेस इज डन इन टाइमली मैनर, और जो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है वो भी काफी फास्ट होना चाहिए. देयर विल बी रिजर्वेशन इन कैटेगरीज फॉर इंडियन वेंडर्स. इंडियन वेंडर्स के लिए रिजर्वेशन होगा जो प्रोक्योरमेंट की कैटेगरीज होती हैं, और उसमें यह है द कैटेगरीज ऑफ बाय इंडियन आईडीडीएम, मेक वन, मेक टू, प्रोडक्शन एजेंसी इन डिजाइन एंड डेवलपमेंट. इन सभी कैटेगरीज में रिजर्वेशन दी जाएगी टू द इंडियन वेंडर्स. इसके अलावा गाइज ये कुछ एनहांसमेंट की गई है ऑफ द इंडिजीनियस कंटेंट, कि कौन से ये सारे कुछ कैटेगरीज होती हैं ऑफ द प्रोक्योरमेंट, और इसी
प्रायोरिटी में जो गवर्नमेंट है वो प्रोक्योर करती है। सबसे पहली प्रायोरिटी गवर्नमेंट की होती है अंडर द प्रोसेस ऑफ बाय इंडियन आईडीडीएम, देन बाय इंडियन, देन बाय एंड मेक इंडियन, देन बाय एंड मेक, उसके बाद बाय ग्लोबल मैन्युफैक्चर इन इंडिया, जो कि रिसेंटली इसी बार अभी नया नया इंट्रोड्यूस किया गया, एंड फाइनली बाय ग्लोबल। सो इसी हायरार्की में, इसी प्रायोरिटी में जो गवर्नमेंट है वो प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस कंप्लीट करती है। तो सबसे पहले कौन आता है? बाय इंडियन आईडीडीएम, एंड आईडीडीएम स्टैंड्स फॉर इंडिजीनियसली डेवलप्ड डिजाइंड एंड मैन्युफैक्चर्ड। इंडिजीनियसली डेवलप्ड डिजाइंड एंड मैन्युफैक्चर इज द फुल फॉर्म ऑफ आईडीडीएम। तो सबसे पहले प्रेफरेंस किस गवर्नमेंट की होती है? बाय इंडियन आईडीडीएम, जिसमें अर्लियर इन द डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर 2016 में जो मिनिमम इंडिजीनियस कंटेंट था दैट वाज 40%, बट नाउ इट हैज बीन इंक्रीज टू हाउ मच, 50%। सो मिनिमम इंडिजीनियस कंटेंट शुड बी 50% अंडर बाय इंडियन आईडीडीएम। देन वी हैव बाय इंडियन इन विच इंडिजीनियस डिजाइन अगर है तो 50% होगा, और अगर नहीं है इंडिजीनियस डिजाइन देन 60% शुड बी द इंडिजीनियस कंटेंट। अब यहाँ पे ध्यान रखेंगे, अगर जो डिजाइनिंग है वो इंडिजीनियस है, यानी कि इंडिया में डिजाइन किया गया है उस इक्विपमेंट को, तो मिनिमम 50% इंडिजीनियस कंटेंट होना चाहिए। अदरवाइज अगर वो डिजाइन इंडिया में नहीं किया गया है देन द मिनिमम इंडिजीनियस कंटेंट शुड बी 60%। देन वी हैव बाय एंड मेक इंडियन, मिनिमम 50% ऑफ मेक, बाय एंड मेक में मिनिमम 50% ऑफ बोथ बाय एंड मेक। ओके, बाय ग्लोबल मैन्युफैक्चर इन इंडिया, वी हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस, मिनिमम 50% ऑफ बाय प्लस मेक। एंड फाइनली वी हैव बाय ग्लोबल इन विच मिनिमम 30% फॉर इंडियन वेंडर्स। बाय ग्लोबल में क्या है? बाय ग्लोबल में ये होगा कि जो गवर्नमेंट है वो फॉरेन वेंडर्स और इंडियन वेंडर्स दोनों से खरीद सकती है, बट इफ द वेंडर इज इंडियन, अगर वो वेंडर इंडियन होगा तो उसके पास उसके जो भी वो चीज बना रहा है, जो भी मैन्युफैक्चर कर रहा है, उसमें मिनिमम 30% जो है वो इंडिजीनियस कंटेंट होना चाहिए। लेकिन अगर फॉरेन वेंडर होगा तो उसके लिए ये क्राइटेरिया फॉलो नहीं होगा। ओके, सो दीज आर सम इंडिजीनियस कंटेंट क्राइटेरिया इन द प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर्स कैटेगरी, राइट। एंड ये न्यूली इंट्रोड्यूस किया गया, वेरी न्यू कॉन्सेप्ट है ये लीजिंग। लीजिंग में क्या करेगी गवर्नमेंट की कोई भी इक्विपमेंट ऐसा है जिसको अगर खरीदना पड़े, अगर उसको खरीदेंगे तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसको रखने का जो इंफ्रास्ट्रक्चर होता है वो भी डेवलप करना पड़ेगा। सो इससे बचने के लिए गवर्नमेंट ने एक नया प्रोसेस निकाला है एक्विजिशन का, प्रोक्योरमेंट का, दैट इज लीजिंग। अब इसमें क्या होगा कि जो गवर्नमेंट है उस इक्विपमेंट को क्या करेगी, लीज पे ले लेगी फॉर सम टाइम, और उसके बदले में जो भी पैसा होगा वो दे दिया जाएगा टू द रिस्पेक्टिव कंट्री जहां से वो लिया गया है, और उसको खरीदा नहीं जाएगा। ओके, सो न्यू कैटेगरी इंट्रोड्यूस फॉर एक्विजिशन अंडर दिस, इक्विपमेंट्स विल बी टेकन ऑन लीज रादर देन परचेज। ओके, इसके अलावा इंडिजीनियस सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस विल बी डेवलप्ड फॉर फायर कंट्रोल सिस्टम्स, रडार, इंक्रिप्शन, इनके लिए सॉफ्टवेयर खुद से इंडिया में डेवलप किए जाएंगे, जो कि अभी हम बाहर के सॉफ्टवेयर यूज कर रहे हैं। देयर विल बी सूटेबल प्रोविजंस फॉर टाइमली पेमेंट टू वेंडर्स, जो वेंडर्स हैं उनकी टाइमली पेमेंट हो सके उसके लिए सूटेबल प्रोविजंस लाए जाएंगे, एंड ये सूटेबल प्रोविजंस आर नॉट इंपॉर्टेंट फॉर आर एग्जाम्स। देन अ सेपरेट चैप्टर हैज बीन इनकॉर्पोरेटेड फॉर एक्विजिशन ऑफ सिस्टम्स डिजाइंड एंड डेवलप्ड बाय डीआरडीओ, डीपीएसयूज एंड ओएफबी, एंड आई होप यू ऑल नो ओएफबी, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड, DPSU मतलब डिफेंस PSU, एंड DRDO वी ऑल नो डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो जो भी ये सिस्टम डिजाइन करते हैं, डेवलप करते हैं, उसके लिए एक सेपरेट चैप्टर इंट्रोड्यूस किया गया है इन द डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020। अर्लियर गाइज जो प्लानिंग पीरियड होता था, इससे पहले जो प्लानिंग पीरियड होता था दैट वॉज ऑफ 15 years, एंड दैट वॉज नोन एज लॉन्ग टर्म इंटीग्रेटेड परस्पेक्टिव प्लानिंग। ओके, इन द प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर देर वॉज अ प्लानिंग ऑफ 15 years विच वॉज नोन एज लॉन्ग टर्म इंटीग्रेटेड परस्पेक्टिव प्लानिंग। नाउ दिस LTIPP हैज बीन रीडेजिग्नेटेड एज इंटीग्रेटेड कैपेबिलिटी डेवलपमेंट प्लान। ओके, अब जो प्लान होगा इसका नाम क्या हो गया है? इंटीग्रेटेड कैपेबिलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम, एंड इट विल कवर द प्लानिंग फॉर द 10 years। जो प्लानिंग पीरियड है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग का जो पीरियड है, दैट हैज बीन रिड्यूस टू 10 years फ्रॉम 15 years, एंड द नेम हैज बीन चेंज from long-term integrated perspective plan to integrated capability development plan, right? And then we have post-contract management. इसमें क्या होगा? To formalize procedure post-signing of contract with respect to inspections, levying of liquidity damages, contract amendments. Post-contract signing के बाद जो भी procedures है उनको simplify करने के लिए there will be post-contract management. And information and communication technology पे भी ध्यान दिया जाएगा, specially related to the इंटरऑपरेबिलिटी एंड बिल्ट इन अपग्रेडेबिलिटी। इंटरऑपरेबिलिटी का मतलब आई होप आप सब जानते हैं, और बिल्ट इन अपग्रेडेबिलिटी का मतलब क्या होता है?
बिल्ट इन अपग्रेडेबिलिटी का मतलब यह है कि जो इक्विपमेंट्स होंगे उनके अंदर बिल्ट इन कैपेसिटी होगी फॉर अपग्रेडिंग, फॉर ऑटोमेटिक अपग्रेडेशन, ओके। और इसके अलावा इनहेंस्ड सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट्स एंड चेंज मैनेजमेंट, इन सभी चीजों के लिए इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी सिस्टम डेवलप किया जाएगा फॉर द बेटर प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर, ओके। सो गाइज, दिस वॉज अबाउट द डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर। इसमें बहुत सारे और भी प्रोविजन हैं, बट दैट आर नॉट इम्पोर्टेंट फॉर आर एग्जाम्स। जितने भी इंपॉर्टेंट प्रोविजन थे जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, वो यहाँ पे हमने डिस्कस ऑलरेडी कर लिए हैं। एंड नाउ लेट अस डिस्कस सम क्वेश्चंस दैट कैन बी आस्क्ड ऑन द बेसिस ऑफ डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर, ओके। सो गाइज, द क्वेश्चन नंबर वन हियर इज, रिसेंटली डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 हैज बीन अप्रूव्ड बाय डिफेंस मिनिस्टर। द डीएपी 2020 वॉज रिव्यूड बाय कमिटी हेडेड बाय, सो गाइज दिस कमिटी वॉज हेडेड बाय मिस्टर अपूर्व चंद्रा। अपूर्व चंद्रा वॉज द हेड ऑफ दिस कमिटी। ऑप्शन सी विल बी द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर टू, विच ऑफ द फॉलोइंग कैटेगरी हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड इन द डीएपी 2020। सो बाय इंडियन आईडीडीएम वॉज ऑलरेडी देयर, बाय इंडियन वॉज ऑलरेडी देयर, बाय एंड मेक वॉज ऑलरेडी देयर। सो दिस कैटेगरी ऑप्शन डी, बाय ग्लोबल मैन्युफैक्चर इन इंडिया हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड इन द डीएपी 2020। सो ऑप्शन डी विल बी द करेक्ट आंसर। क्वेश्चन थ्री, What is the minimum indigenous content under Buy Indian IDDM category in DAP 2020? So guys, Buy Indian IDDM category जो है उसके अंदर जो minimum content था उसको revise किया गया। Earlier it was 40%, now it has been increased to how much? 50%. So minimum 50% indigenous content होना चाहिए if government is buying under Buy IDDM category. And this is the first preference of the government for the procurement. So the correct answer is what? Option D, 50%. And question number 4, with respect to the reforms introduced in DAP 2020, identify the incorrect statement. Okay, so remember we have to identify the incorrect statement. So new category of buy global, now this is incorrect guys, new category of buy global manufacture in India has been introduced. So this statement first is incorrect. New acquisition process of leasing has been introduced. Yes, leasing ko introduce kiya gaya hai. Project management unit will be established to facilitate support in acquisition process. This is also correct. एक project management unit बनाया जाएगा ताकि जो acquisition process है उसको simplify किया जा सके और timely उसको complete किया जा सके और जो decision making है उसको faster बनाया जा सके. So this statement is also absolutely correct. So we have only one statement that is incorrect. Option A, only one will be the correct answer. And guys, now the next news, which is about the new service on Umang app. So Umang app ka interface kuch aisa hota hai. Okay, I hope aap sabne dekha hoga. So recently EPFO, Employees Provident Fund Organization, I hope aap sabne iska naam suna hai, has now started the facility of enabling EPS members to apply for scheme certificate. Okay, scheme certificate ko apply kiya ja sakta hai on the Umang app from now, which is under the Employees Pension Scheme 1995. ये आपको याद रखना है, स्कीम सर्टिफिकेट इज अंडर द एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम 1995. एंड इससे पहले जो स्कीम सर्टिफिकेट था उसके लिए फॉर्म 10C भरना पड़ता था, बट नाउ वी कैन अप्लाई, अ पर्सन कैन अप्लाई फॉर द स्कीम सर्टिफिकेट ऑन द उमंग ऐप. ओके, एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द स्कीम सर्टिफिकेट, की स्कीम सर्टिफिकेट होता क्या है. So guys, this is basically issued to members who withdraw their EPF contribution. ऐसे members जो कि अपने EPF contribution को withdraw कर रहे हैं, but wish to retain their membership with EPFO. मतलब अगर मान लो कि मेरी एक अभी एक job है, वहां से मैंने resign कर दिया, तो मेरे को वहां से क्या करना पड़ेगा, EPF contribution जो है वहां से withdraw करना पड़ेगा. लेकिन मैं चाहता हूं कि जो मेरा pension है वो बना रहे, तो उसके लिए मुझे स्कीम सर्टिफिकेट बाय करना पड़ेगा, स्कीम सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई करना पड़ेगा विद द ईपीएफओ. ओके, बट आई विश टू रिटेन देयर मेंबरशिप विद ईपीएफओ टू अवेल पेंशन बेनिफिट्स ऑन अटेनमेंट ऑफ द रिटायरमेंट एज. ओके, अब होगा क्या, इसके लिए एलिजिबिलिटी ये है कि इफ ओनली इफ ही हैज बीन अ मेंबर ऑफ द एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम 1995 फॉर एटलीस्ट 10 years. अगर 10 साल तक मैं किसी पुरानी कंपनी में जॉब कर रहा हूं और अब मैं नई कंपनी में स्विच करता हूं, देन वो जो पुराना पेंशनर बेनिफिट्स है वो नए वाले में एड ऑन होके आगे बढ़ जाएगा, आगे कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा, और इसी को हम क्या बोलते हैं, स्कीम सर्टिफिकेट. और ये तभी हो सकता है जब मैंने एटलीस्ट 10 years कॉन्ट्रीब्यूशन दिया है इन द एम्प्लॉइज पेंशन स्कीम ऑफ 1995. अपॉन ज्वाइनिंग अ न्यू जॉब, स्कीम सर्टिफिकेट एंश्योर्स दैट प्रीवियस पेंशनेबल सर्विस इज एडेड टू पेंशनेबल सर्विस रेंडर्ड विद द न्यू एम्प्लॉयर, देयर बाय इंक्रीजिंग द अमाउंट ऑफ पेंशन बेनिफिट. सो एज आई टोल्ड यू, इसमें क्या होगा,
कि जो पुराना पेंशन है वो नए वाले पेंशन में, जो नई जॉब होगी उसमें एड ऑन हो जाएगा। सो वहां से अब मेरे का जो पेंशन बेनिफिट्स होगा वो ऑब्वियसली इंक्रीज हो जाएगा इन फ्यूचर। ओके एंड ऑफ कोर्स वी ऑल नो अबाउट द उमंग ऐप। सो इट वाज लॉन्च इन 2017 एंड इट वाज डेवलप्ड बाय मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी विच इज हेडेड बाय मिस्टर रविशंकर प्रसाद। ही इज ऑल्सो द मिनिस्टर ऑफ लॉ एंड द मिनिस्टर ऑफ कम्युनिकेशन एंड अलॉन्ग विद माइटी देर इज ऑल्सो वन डिविजन, नेशनल ई गवर्नेंस डिविजन, जिन्होंने मिलकर इसको डेवलप किया था। एंड उमंग आई होप यू नो द फुल फॉर्म, यूनिफाइड मोबाइल एप्लीकेशन फॉर न्यू एज गवर्नेंस एंड द फुल फॉर्म सेज इट ऑल। इसका ऑब्जेक्टिव, इसका फुल फॉर्म में छुपा है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? टू प्रोवाइड द ई गवर्नेंस सर्विसेज, ई गवर्नेंस सर्विसेज रेंजिंग फ्रॉम सेंट्रल गवर्नमेंट टू स्टेट गवर्नमेंट टू लोकल गवर्नमेंट टू ऑल द सिटीजंस ऑफ आर कंट्री। ओके मतलब बेसिकली ई गवर्नमेंट सर्विसेज प्रोवाइड कराने के लिए दिस ऐप वॉज लॉन्च इन 2017। ओके एंड दिस क्वेश्चन नंबर 5 इज बेस्ड ऑन दिस न्यू सर्विस दैट हैज बीन इंट्रोड्यूस्ड। So, which new service of EPFO has recently been introduced on Umang app? So, View Passbook was already there. Scheme Certificate has recently been introduced. So, option B will be the correct answer. Update Jeevan Praman is also there. Know Your Claim Status is also there. Race Claim is also there. So, बाकी जो चार हैं वो already वहाँ पे थे. Scheme Certificate को recently introduced किया गया है on the Umang app. All right. Okay guys, so that's it for the session today. I hope you like it. For more updates, do subscribe to our channel and press the bell icon. आपको ये सेशन कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। एंड इफ यू हैव एनी डाउट्स यू कैन आस्क मी इन द डाउट सेक्शन। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। मिलते हैं कल के सेशन में। गुड बाय, टेक केयर एंड गॉड ब्लेस।